फार्म ट्रैक 45 का भाई बम्पर और छतरी जमींदारा के लिए भोलरिया वेल्डिंग वर्क्स कोसली सालास रोड ANM मार्बल के सामने भाई। अगले टायरों के मुरगाड हैं भाई। तीन सपोर्टा बम्पर है भाई। 1 क्विंटल 5 किलो का बम्पर है भाई। फ्लैश तो यार कितना करीब है शुरू में। और भाई मॉडिफाई वाली सपोर्ट है, दोनों तरफ ग्लास है भाई। पीछे म्यूजिक सिस्टम, आगे मशीन है भैया। पीछे वाला पाइप बैंड करके लगाया हुआ है। इस भाई का ट्रैक्टर के नाम भाई अपना? नवीन कुमार। गांव कौन सा भाई? जिला भाई? रेवाड़ी। भोलरिया भाई का किसा काम लग गया भाई? 1 नंबर का काम लगा, बहुत बढ़िया काम कर, तसल्ली बख्श। ठीक है भाई। भाई चैनल ने लाइक और सब्सक्राइब भी करियो भाई।